इसकी ब्रेक में अभी ब्रेक नहीं सही हुआ था इसका, तो ये भी चीज़ बोलूँगा। इस बार मैंने पुरानी वाली गलती नहीं करी जैसे पिछली। अभी तो क्योंकि नहीं आया, क्योंकि धुल दी है ना, तो धुलने के बाद नहीं आती है। जादू से फ़ोन चला रहा हूँ, देखो स्क्रीन बंद है, पता नहीं रिकॉर्डिंग चल रही है। अभी जा रहे ब्रेक चेक करने, देखते हैं। तो अभी दिखाता हूँ आप लोगों को, बिल दिखा देता हूँ मैं। सो हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं अपनी न्यू एक्सट्रीम 125R को लेके जा रहा हूँ सेकंड सर्विस पे। तो जैसा कि मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि अभी मेरी गाड़ी चल चुकी है पूरी 3046 हो गया है, जो कि 3000 किलोमीटर पे था नेक्स्ट सर्विस। तो सर्विस का अपना सिंबल भी आ रहा है, तो अभी इसको सर्विस के लिए लेके जा रहे हैं। और इसमें जो जो प्रॉब्लम थी, जैसे पहले इसमें थी कि इसकी ब्रेक में अभी ब्रेक नहीं सही हुआ था इसका, तो ये भी चीज़ बोलूँगा अभी उनसे कि इसको ब्रेक को सही करो पूरा, क्योंकि ब्रेक में आवाज़ अभी भी आती है। सो अभी गाड़ी कोल्ड स्टार्ट कर रहे हैं, फिर अभी चलते हैं शोरूम, फिर वहाँ जाकर देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें अभी सेकेंड सर्विस में क्या क्या होता है। तो गाइस, अभी चलते हैं सीधा शोरूम के लिए, वहीं जाके अभी बताएंगे पूरी प्रॉब्लम क्या क्या है बाइक में। प्रॉब्लम तो कुछ नहीं है, बस वही एक मेन प्रॉब्लम है, जो कि इसकी रेयर ब्रेक का है। बहुत ज़्यादा साउंड करता है, थोड़ा बहुत नहीं, मतलब यूज़ भी नहीं करता मैं। अभी देखो, अभी गीली हो गई तो अभी साली फिर नहीं साउंड करेगी, तो उनको दिखाने के लिए फिर मेरे पास नहीं है। तो कल भी बारिश हुई थी, इसकी वजह से फिर से बाइक पूरी गीली हो गई। अब देखते हैं, लेकिन बता दूंगा कि यार इसमें ब्रेक में साउंड आता है, कैसे क्या वो देखेंगे, वो सब नहीं है, पहले ही बता दूंगा। पहली सर्विस में अपना खर्चा आया था जो 1800 कुछ रुपये आया था। बस उसमें 1800 इसलिए आया था क्योंकि मैंने लगाया था इंजन पाउल, जो कि आई थिंक 1150 का था, हाँ ऐसे ही था। और बाकी सर्विस का था जिसमें मैंने चैन क्लीनिंग कराई थी। तो इस बार मैं चैन क्लीनिंग वगैरह नहीं कराऊंगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी वो ख़रीद रखा है, मेरे पास पड़ा हुआ है। तो मैं केवल उनसे साफ़ करवा लूँगा और उसके बाद चैन क्लीनिंग घर पे आके कर लूँगा फिर से। तो इसीलिए मैंने वो ख़रीदा है। तो अभी पहुँचने वाले हैं शोरूम। इस बार मैंने पुरानी वाली गलती नहीं करी, जैसे पिछली बार मैंने बुकिंग कराने के बाद लेट गया था, जैसे कि 10 बज गए थे मुझे जाते जाते। 10 नहीं और ज़्यादा ही हो गया था, ज़्यादा आई थिंक तो 10:30 से ऊपर हो गया था। इस वजह से मैं लेट हो गया था और मेरी बुकिंग थी 9:30 बजे। तो मेरे को नंबर लगते लगते समझ लो 4 बज गए थे, और आज मैं बिल्कुल टाइम पे, अभी 9:30 बज रहा होगा और 9:30 बजे ही मैं आ चुका हूँ बिल्कुल टाइम से। और 9:30 बजे की बुकिंग है, आराम से अपनी सर्विस भी टाइम से हो जाएगी, और भी थोड़ा बहुत गाड़ी का काम वो भी करवाना है। तो अभी तो देखो, पहली सर्विस के बाद गाड़ी बढ़िया चल रही थी। बस एक ही जो मेजर दिक्कत थी वो थी अपनी इसकी ब्रेक की, जो कि बहुत ज़्यादा आवाज़ करती थी। मतलब इतनी आवाज़ करती है कि ब्रेक दबाने में मज़ा ही नहीं आता। 1% मैं ब्रेक ही नहीं यूज़ करता हूँ। तो इस वजह से इसको प्रॉपर तरीके से सही करवाऊँगा, जब तक वो सही नहीं करते इसको। तो अभी तो यहाँ पर यार गाड़ी लगी पड़ी। इधर से पूछो, सर्विस के लिए इधर से ही है, ओपन है कि नहीं है देखो। अभी तो यहाँ शोरूम आ चुके हैं, यही है RBS जो कि पास में पड़ता है, जो जहाँ से मैंने बाइक ली थी वहाँ पे क्या है कि सीन थोड़ा गड़बड़ है, बहुत दूर है वो, इस वजह से नहीं आता हूँ मैं उधर। अभी आ चुके हैं गाइस नीचे, अपनी गाड़ी आ गई। 10 नंबर मिला है, 10 नंबर वॉशिंग के लिए। ये पता नहीं इसके अंदर कौन सा कीड़ा है, अभी बैठ के इंतज़ार करेंगे और उसी बंदे से अपनी कराएंगे सर्विस, जिससे मैंने पहली बार कराई थी। नहीं था, हाँ यार, अरे वैसे नहीं बना रहा यार, यूट्यूब पे डालते हैं। अभी देखो पहला प्रोसीजर अपना, जो कि 10 मिनट बाद ही लग गई गाड़ी, और धुलाई होके फिर आगे जाते हैं। साबुन लगा के नहलाई जा रही, साबुन लगा के हमने इसीलिए 2 दिन से नहीं नहाया। नंबर अब लगा, देखो टाइम कितना हो रहा है, 11:30। नंबर लगा, देखो वीडियो बनाने को मिलेगा नहीं, क्योंकि शायद यहाँ पे सब ओपन है, मुश्किल ही वीडियो बनाने को मिलेगा। देखते हैं बाकी। गाड़ी तो खुल गई, लेकिन यहाँ पे देखो क्या लिखा है, वीडियो बना ली।
यहाँ पे वीडियो बनाना मना है, मतलब कि खड़ा ही होना मना है। वहाँ कोने होने मिलती, पिछली बार उधर मिल गई थी तो बना लिया था। अब यहाँ पे देखते हैं, बात करते हैं, बनाने देगा तो बना लेंगे, नहीं तो जो जो होगा वो मैं देख रहा हूँ, बाकी बता दूँगा। तो देखना है, बता देना है जब हो। अभी तो क्योंकि नहीं आए, क्योंकि धुल दी है ना, तो धुलने के बाद नहीं आती है। जादूगर देखते हैं, अभी वहाँ पे जाने ही नहीं दे रहे। क्या ही किया जाए, जादू से फ़ोन चला रहा हूँ, देखो स्क्रीन बंद है, पता नहीं रिकॉर्डिंग चल रही है। मना कर रखा है, मना। सामने ही दे दी एक बार गाड़ी, पिछली बार उधर थी। मतलब पास से तो बनाने नहीं मिलेगी वीडियो, दूर से बना लो जो भी बन रही है। ऐसी जगह पे इस बार फंस गया मेरी गाड़ी, अगल बगल लगी पड़ी हैं। टाइम भी हो गया था, 10 बजे का टाइम था, 11 साढ़े 11 बज रहा है। अब उन्होंने लगा दी वहीं पे। इंजन देखो खुल रहा है, इंजन यहीं से बनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। इंजन क्लीन होगा वैसे ही, जैसे एयर मार के क्लीन करते हैं वैसे ही क्लीन करेंगे। और वो पत्ती चेंज होगी आई थिंक सो, हाँ वही पत्ती 120 रुपये की। वो तो हर सर्विस में चेंज होती है, और कुछ नया चेंज होता है फिर देखते हैं। अभी शायद वो पत्ती लेके आए, देखते हैं पत्ती वही चेंज करेंगे भैया। वो देखो वही पत्ती चेंज होगी और क्या, लगा देंगे। बाकी ऑयल निकाल दिया है, ऑयल दूसरा चेंज कर देंगे। इंजन देखो फिट कर देंगे। अभी ऑयल हो रहा है, ऑयल वही अपना लोकल वाला 450 वाला ही ऑयल डाल रहे, वो वाला निकल गया प्रॉपर, तो अभी उसी को डालेंगे पूरा। अबे मुझे इस पे ऑयल पे थोड़ा कम ट्रस्ट है, मेरी इसकी सर्विस पूरी हो जाए फिर मैं अपने में प्रीमियम वाला ही डलाऊँगा, बाहर से 700-800 वाला बेकार सा लगता है ये वाला ऑयल। चलो बाकी डाल अभी क्योंकि गीली होने के बाद नहीं पॉलिश वाले पॉलिश नहीं करवाता, अभी पॉलिश को करते हैं बाद में। अभी जा रहे ब्रेक चेक करने, देखते हैं अभी आएगी नहीं मेरे हिसाब से यार, यही तो दिक्कत है इसमें। पिछली बार भी यही चेक कराया था, जब आने लगी थी 1-2 दिन में तो आ जाते। अरे क्या था, प्रोग्राम लग गए थे यार मेरे शूट के, बिल्कुल टाइम नहीं मिला, इस वजह से नहीं आ पाया। नहीं मैं मेरे शूट का, वीडियो शूट का फरवरी के महीने में कराई थी और पूरा फरवरी बिजी था। अभी नहीं आ रही, यही तो दिक्कत है। जब तक धुली रहेगी तब तक नहीं आएगी। अब जैसे ही 2 दिन होंगे फिर इतनी गंदी तेज़ी से आवाज़ आएगी। अभी तो इसको 1-2 दिन करवा सकते हैं ना दोबारा से आगे। हाँ वो तो कराना ही पड़ेगा यार। अभी तो आवाज़ नहीं आ रही इसमें क्योंकि धुलाई हो गई है। हाँ अभी देखो, अभी तो आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही। अब देखते हैं दोबारा से, 1-2 दिन में आएगी तो फिर दोबारा आऊँगा कराने। अभी सर्विस गाड़ी की हो चुकी है और जो ब्रेक वाली प्रॉब्लम थी वो अभी उनको नहीं समझ में आई, क्योंकि फिर से बाइक गीली थी, धुलाई करके ही उन्होंने कराया है। तो बाइक की जब ब्रेक गीली हो जाती है तब इसमें आवाज़ बंद हो जाती है। तो उन्होंने कहा है कि हफ्ता 10 दिन में अगर जो फिर से वही प्रॉब्लम आती है तो आप आ जाइएगा, तो मैं ज़रूर से अभी दोबारा फिर से आऊँगा। तो इसको मैं प्रॉपर करा के जाऊँगा, क्योंकि अभी आवाज़ नहीं आ रही। अभी मैंने आपको दिखाया है, टेस्ट ड्राइव भी उनको कराया तो उसमें भी आवाज़ नहीं आती। मुझे पता है यही प्रॉब्लम पहले भी आई थी। तो अभी चलते हैं, पहले गाड़ी की थोड़ी तेल भी नहीं है जैसा कि दिखाई दे रहा है, तो पहले इसको टंकी फुल कराते हैं और फिर उसके बाद थोड़ा मार्केट भी चलते हैं, तो उसको बाद में दिखाते हैं। और बिल कितने का बना है वो भी मैं आप लोगों को अभी दिखा देता हूँ पहुँच कर सीधा। तो अभी तो पहले इसको तेल कराते हैं, ऑफिस पहुँच के आप लोगों को बिल प्रॉपर दिखाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे भीड़ रहती है। बस ये होता है जल्दी से निकल लो बस, तो उसी हिसाब से फटाफट निकलने का। निकल लिया, तेल पूरा भरा लेते, फिर उसके बाद घर जाके। पावर वाला किधर है? पावर वाला है इधर, पावर वाला। अबे यार पावर वाला है ही नहीं इधर, आ ही नहीं रहा है। लौड़ा नहीं आ रहा, सब जगह मिल रहा है, पावर वाला नहीं मिलेगा। पावर वाला फ्यूल ही नहीं है। चलो आगे देखता हूँ किसी और पेट्रोल पंप पे, यहाँ नहीं मिलेगा, दूसरी जगह मिलेगा। चलो फिर अभी दिखाता हूँ इसका बिल आप लोगों को, वहाँ ऑफिस पहुँच कर प्रॉपर तरीके दिखा देता हूँ कितना है इस बार बिल और क्या क्या चेंज हुआ वो तो आप लोगों ने देख ही लिया। तो सेकंड सर्विस में ज़्यादा कुछ भी नहीं चेंजेस है,
अभी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है तो क्या ही चेंज होगा। तो अभी चलते हैं, थोड़ा नाश्ता पानी किया जाए। चलो अभी तो गाइस अभी गाड़ी की सर्विस हो गई थी और यहीं पे रुके थे थोड़ा नाश्ता वास्ता करने के लिए। सो अभी दिखाता हूँ आप लोगों को, बिल दिखा देता हूँ मैं। तो बिल आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर। बिल इस बार ज़्यादा कुछ नहीं आया। देखो 440 का तेल पड़ा था और जो एक पत्ती सी चेंज करते हैं उसकी चैन की, वो पड़ी थी। टोटल कुल मिला के खर्चा आया था 565 रुपये का पूरा बिल था इसका। तो 565 का इस बार बिल आया था। पिछली बार 1800 का बिल इसलिए बन गया था। ये देखो यहाँ पे 124 रुपये का ये था जैसा कि दिख रहा होगा, और 440 का इधर था। तो टोटल 565 रुपये का बिल बना था। और इस बार की वीडियो बनाने में मतलब जो खस्ता हालत है ना, ऐसी ऐसी ट्रिकें लगाई मैंने, अलग अलग कैमरे की ट्रिकें लगा रखी है। एक ऐप डाउनलोड किया जिसमें कि कैमरा है बंद कर दो फ़ोन फिर भी रिकॉर्डिंग हो जाती है, थोड़ा बहुत वैसे तो बना लिया भाई। इस बार एडजस्ट कर लेना, पिछली बार मौका मिल गया था तो बना दिया था, इस बार नहीं मिल पाया, नहीं बना पाया। ये था बिल। सेकंड सर्विस हो गई है 3000 के बाद, दूसरी सर्विस है इसकी 3000 के बाद। तो अब सीधा देखते हैं। तो अभी इसकी बाइक की क्या है, ब्रेक की जो प्रॉब्लम थी उन्होंने बोला है कि ब्रेक की प्रॉब्लम आ जाना हफ्ता में, जब सही हो जाए, जब आपकी आवाज़ करने लग जाए तो आ जाना। तो अभी आ जाएंगे तब करा लेंगे इसको सही। तो चलिए उसके लिए मैं रील डाल दूँगा जब सही कराने आऊँगा। तो ये थी वीडियो को लाइक कर देना। अभी जा रहा हूँ मार्केट। थैंक यू।